आज आईटी में वेल्डिंग करना इतना भारी पड़ जाए कि आंखों से पूरा पानी आने लगा। तो हाँ, सवेरे सवेरे अपनी सेहत का ध्यान रखते हुए मैं खाता हूँ भाई खजूर, क्योंकि इसको खाने के बाद आती है भाई खतरनाक वाली ताकत। और भाई फिर इसी बात का ध्यान रखते हुए मेरे को जाना होता अपने आईटी कॉलेज के लिए, इसलिए भाई फटाफट तैयार होकर मैं आया तो अपने आईटी कॉलेज। और आईटी कॉलेज में आके पता चलता कि यहाँ पर मेरे दोस्त लेके आया तो भाई ब्रांड न्यू फोन, और भाई इसकी पार्टी तो हम जरूर लेंगे, लेकिन पार्टी लेने से पहले भाई सर जी हमें बुला लेता भाई वर्कशॉप में, क्योंकि आज हमें सिखाएंगे सर जी मिग वेल्डिंग कैसे होती है। लेकिन वेल्डिंग को करने से पहले सबसे पहले दोस्त मेरा जाता है भाई वेल्डिंग करने के लिए, और फिर बारी आती है मेरी, इसलिए भाई मिग वेल्डिंग की पूरी गन उठा के मैं तो बन जाता हूँ भाई वेल्डर वाला। और भाई वेल्डिंग करते हुए भाई मुझे इतना मजा आ रहा था कि मैंने एक दो बार नहीं पूरे 5-6 बार कर दी, लेकिन इसके करने के चक्कर भाई मेरे आंखों से तो पूरा पानी निकलने लगा। और भाई मिलते हैं आपको उसके पार्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब जरूर करो।